नमस्ते चैनल दादी माँ के नुस्खे में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लाई हूँ 20 दादी माँ के प्राचीन नुस्खे जो सर्दी और खांसी को दूर करने में मदद कर सकते हैं। एक अदरक और शहद का काढ़ा। अदरक को कड़वा बनाने के लिए घर में पीसकर शहद मिलाकर पिए। 2 तुलसी की चाय। तुलसी की पत्तियों से बनी चाय पीने से खांसी में राहत मिल सकती है। 3 नींबू का रस और शहद। गर्म पानी में नींबू का रस और शहद मिलाकर पीने से गले की खुजली और खांसी में आराम मिल सकता है। 4 गरम दूध और हल्दी। गरम दूध में हल्दी मिलाकर पीने से सर्दी और खांसी में आराम मिल सकता है। 5 अजवाइन का काढ़ा। अजवाइन को पानी में उबालकर पीने से खांसी ठीक हो सकती है। 6 बाल्टी सेंकन। गर्म पानी की बाल्टी को गले और सीने पर सेंकने से खांसी में आराम मिल सकता है। 7 तिल सेसमी सीड्स का तेल मालिश। खांसी के समय छाती पर तिल के तेल से मालिश करें। 8 गर्म कपड़े से सेंकना। गर्म कपड़ों को सीने और गले पर सेंकने से खांसी में आराम मिल सकता है। 9 गर्म पानी में नमक गरगल। गर्म पानी में थोड़ा सा नमक मिलाकर गरगल करने से गले की खुजली कम हो सकती है। 10 पुदीना की चाय। पुदीना की चाय पीने से गले की खुजली और खांसी में आराम मिल सकता है। 11 आराम करें। सर्दी और खांसी में आराम करना भी जरूरी है। अच्छे से सोएं और तनाव से बचें। 12 गर्म आहार। सर्दी और खांसी के समय हल्का आहार खाएं, जैसे कि दाल का पानी, खिचड़ी, सूप आदि। 13 मसाला चाय। अदरक, इलायची, दालचीनी और लौंग का इस्तेमाल करके मसाला चाय बनाएं और पिएं। 14 सूखी गरम धूप। खांसी से राहत पाने के लिए सूखी गरम धूप ले। 15 आलू का रस। आलू का रस पीने से खांसी में आराम मिल सकता है। 16 बादाम का तेल गरम करके सीने पर लगाना। 17 लौंग को दबाकर चबाना या लौंग का काढ़ा बनाना। 18 दवा की सलाह। यदि खांसी गंभीर है तो किसी चिकित्सक की सलाह ले और उनके द्वारा दी गई दवाइयों का इस्तेमाल करें। 19 ब्रोमेलिन से भरपूर अनानास खाना। 20 तुलसी का रस, शहद और अदरक का रस मिलाकर पीना। अगर आपको यह पसंद आया तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब